हेलो दोस्तों, अगर आप भी अपने फ्रेंड फैमिली या रिलेटिव को प्रैंक करना चाहते हैं तो ये एप्लीकेशन ज़रूर से डाउनलोड कर लीजिएगा दोस्तों। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा दोस्तों। इसमें हर एक तरह का सायरन आपको दिखाई देगा दोस्तों। रेल का, गाड़ी का, आपको किसी भी तरह का सायरन इसमें आपको दिखाई देगा दोस्तों। क्या बोला तूने? इसमें आप जिस भी तरह का सायरन बजाना चाहते हैं इस सायरन बजा सकते हैं दोस्तों। जैसे कि यहाँ पर कितने सारे हैं, यहाँ पर चिड़िया का भी सायरन है दोस्तों। यहाँ पर कुछ भी बजा सकते हैं दोस्तों और अपने फ्रेंड या फैमिली रिलेटिव किसी को भी प्रैंक कर सकते हैं दोस्तों। जैसे कि यहाँ पर ट्रेन का सायरन बजाकर आप किसी को भी प्रैंक कर सकते हैं या प्रैंक कॉल पर भी सुना सकते हैं दोस्तों। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके ही जाएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।